लो भाई, निकल पड़े हैं रोड पे। भाई रोड तो खाली है एकदम। थोड़ी भगाते हैं, चलो चलो थोड़ी भगा के देखते हैं कैसी भागती है। भाई भाग तो बहुत तेज रही है यार। भाई 1 सेकंड में 50 की स्पीड पकड़ रही है। तो पर मैं ज़्यादा नहीं भगाऊंगा, इस 50 तक ही भगाऊंगा, 50 से ऊपर नहीं करेंगे, क्योंकि सामने से गाड़ी आ रही है ना, तो सेफ़ नहीं अभी इतना। पहली बार चला रहा हूँ रोड पे। भाई बहुत ही अलग फीलिंग है ऐसे चलाने की यार, बहुत ही अलग। अबे